अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं कि बेहतर होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं वेलकम करता हूं आपका द एक्सोटिक बर्ड्स किंगडम में और बेहतर उम्मीद करता हूं, होप करता हूं ऊपर वाले से कि आप सबके बर्ड्स भी बेहतर होंगे। गर्मी तो शदीद पड़ रही है, टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई जा रहा है, लेकिन अभी कुछ एक आध दिन में कुछ जगहों पे मौसम बेटर हुआ है। तो दोस्तों, बर्ड्स के मुतालिक हम बात करेंगे। हमारे बहुत से जो सब्सक्राइबर्स हैं और न्यू फेंसर्स हैं, ओल्ड फेंसर्स हैं, वो कभी कभी बहुत सारी गलतियां कर जाते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं मार्केट जो है, फैक्ट क्या होता है, बर्ड्स को किस तरीके से मार्केट में लाया जाता है और क्या क्या जो है वो दिक्कतें लाने में होती हैं और किस तरीके से हम क्या गलती करते हैं कि बर्ड को मार्केट से लेकर आने के बाद हमें क्या करना चाहिए और क्या गलती हम करते हैं। तो इस तरीके से मार्केट फैक्ट के ऊपर आज हम बर्ड्स की बात करेंगे। कोई दवा की बात नहीं करेंगे या कोई भी जो है वो ब्रीडिंग से रिगार्डिंग कोई बात नहीं करेंगे। आज हम लोग जो है बर्ड के मुतालिक मार्केट फैक्ट्स क्या है उसके बारे में बात करते हैं। चलते हैं वीडियो की तरफ। आदाब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल द एक्सोटिक बर्ड्स किंगडम। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी बताया कि आज हम लोग बात करेंगे मार्केट फैक्ट के ऊपर कि बर्ड को जो है वो कैसे इंपोर्ट किया जाता है, कैसे जो है वो ट्रांसपोर्टेशन में लेकर आया जाता है और क्या क्या मसले होते हैं और क्यों मार्केट बर्ड्स के ऊपर जो है वो ज्यादा मना किया जाता है कि मार्केट बर्ड्स ना खरीदने के बजाय इंस्टेड ऑफ मार्केट बर्ड्स आप लोग जो है किसी ब्रीडर हजरात से बर्ड खरीदें, किसी के घर के सेटअप से बर्ड खरीदें तो वो ज्यादा बेहतर होता है। होता क्या है कि बर्ड्स जो है वो दूर दूर से लेकर आया जाता है। जैसे हमारे इंडिया में जो है वो ज्यादातर जो बर्ड के ब्रीडर बैठे हुए हैं वो कलकत्ता में बैठे हुए हैं और साउथ में बैठे हुए हैं। इधर नॉर्थ में जो है वो ब्रीडर हजरात कम हैं, तो सारा बर्ड जो है वो कलकत्ता से मंगवाया जाता है। जो बेचने वाले बंदे हैं, जो मार्केट है, उन्हें इससे मतलब नहीं होता है कि बर्ड जो है वो किस तरीके से लाया गया है, कहाँ लाया गया है और क्या क्या डिजीज, क्या क्या कंटेमिनेटेड डिजीज वो लेकर आ रहा है। उनको इससे मतलब नहीं होता है। उनको सिर्फ जो है वो बाहर से जो है वो बर्ड को खरीदना होता है और खरीद के लाके हमारे जैसे और आप जैसे लोगों को जो है वो सेल कर देना होता है। और कितने सारे जो है ऐसे फ्रेंड्स हैं, कितने सारे जो है उसे न्यू फेंसियर्स हैं जिनको कुछ भी बर्ड्स के बारे में पता नहीं होता है। वो मार्केट जाते हैं, अपने मनपसंद वो पेयर्स खरीदते हैं और खरीद के लाके अपने पुराने बर्ड्स के साथ में उनको छोड़ देते हैं। होता क्या है कि जब ये लोग दूर दूर से आते हैं तो बहुत सारी कंटेमिनेटेड डिजीज जो है, बहुत सारे कंटेमिनेटेड वायरस जो है वो अपने अंदर लेकर आते हैं और इनको ऐसी जगहों पे रखा जाता है, इनकी केयर नहीं करी जाती है कि जो है ये बिल्कुल जो है वो बुरी तरीके से आते हैं, भर भर के आते हैं और दुनिया भर के सैकड़ों के बर्ड्स एक जगह पे लाके इकट्ठा कर दिए जाते हैं, कलेक्ट कर दिए जाते हैं और वहां से ये डिस्पेंस होते रहते हैं। वहां से जो है वो ट्रांसपोर्ट कर दिए जाते हैं अलग अलग इलाकों में, अलग अलग शहरों में, अलग अलग स्टेट्स में। तो इस तरीके से बहुत सारी डिजीजेस, कंटेमिनेटेड वायरस ये अपने साथ लेकर आते हैं। और होता क्या है कि ये जो है अपनी इम्यून पावर को मेंटेन कर लेते हैं और इनको कुछ नहीं होता है। डिजीज उनमें रहती है लेकिन ये कंटेमिनेटेड डिजीज को जो है अपनी इम्यून पावर को डेवलप कर लेते हैं, इनको कुछ नहीं होता है। लेकिन होता क्या है कि जब ऐसे हम बर्ड्स को लेकर अपने यहाँ आते हैं और बिल्कुल बड़े ही जो है वो इत्मीनान से उन बर्ड्स को जो मार्केट से लाए हुए होते हैं अपनी एवरेज में छोड़ देते हैं। होता क्या है, एवरेज में जब हम इनको छोड़ते हैं तो जो वायरस और जो डिजीजेस ये लेकर आए होते हैं, कंटेमिनेट डिजीजेस, ये हमारे बर्ड्स को जो है लग जाती हैं, हमारे बर्ड्स को जो है वो ट्रांसमिटेड हो जाती हैं इनके थ्रू जब ये साथ में रहते हैं। होता है क्या है कि धड़ाधड़ लाशें गिरना चालू हो जाती हैं, एक के बाद एक हमारे जो है वो बर्ड्स मरना चालू हो जाते हैं और हम अपना सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि हम करें क्या। और हमने ये गलती कर चुकी होती है तो इसको संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि बर्ड्स हमको टाइम नहीं देता। जब तक हम पोजीशन बर्ड की समझते हैं कि बर्ड्स को क्या मसला हुआ, जब तक हम उसको वैक्सीनेशन और एंटीबायोटिक्स का कोर्स कराने की सोचते हैं, उनको दवाएं देने की सोचते हैं, जब तक बहुत देर हो चुकी होती है और वो कंटेमिनेटेड वायरस ट्रांसमिट होके जो हम बर्ड्स मार्केट से लेके आए हैं वो ट्रांसमिट होके हमारी एवरेज में चला जाता है और पूरी की पूरी एवरेज साफ हो जाती है। मैंने खुद ये स्टार्टिंग में जब मैंने बर्ड्स स्टार्ट किए थे रखना, ये प्रॉब्लम फेस करी थी और इसलिए जो है मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ कि ऐसी गलती बिल्कुल आप ना करें। कभी भी जो है कोशिश ये करें कि आप मार्केट से बर्ड ना परचेज करके आप जो है वो बड़े ब्रीडर हजरात से या आपके एरिया में या कहीं कोई भी जो है वो ब्रीडर हजरात हो वहां से जो है आप बर्ड परचेज करें तो वो ज्यादा बेहतर है। इस तरीके से जो है वो जो मार्केट का बर्ड जो आता है वो कंटेमिनेटेड डिजीज लेकर आता है, कंटेमिनेटेड एयर वायरस लेकर आता है, जिससे कि बहुत सारे मसले आ जाते हैं। तो बिल्कुल जो मार्केट फैक्ट है वो यही है कि दुनिया भर से इधर उधर से बर्ड कलेक्ट करते हैं ये मार्केट वाले और डिजीजेस वायरस के साथ में ये बर्ड्स हम लोग को सेल करते हैं, हम लोग उठाते हैं अपने घरों में ले जाते हैं और ले जाने के बाद जो है अपनी एवरेज में छोड़ देते हैं डायरेक्ट। तो पहली गलती तो ये हमें बिल्कुल नहीं करनी है कि कोई भी बर्ड अगर किसी ब्रीडर हजरात से भी लाते हैं तो वो हमें अपनी डायरेक्ट एवरेज में नहीं छोड़नी है। ये एनर्जी ड्रिंक बर्ड को देते हैं जिससे बर्ड हमें देखने में तो एक्टिव लगते हैं, लेकिन आने के 3 से 4 दिन के अंतराल में, 3 से 4 दिन के गैप में
ये जो है वो डाउन होने लगते हैं और उनके साथ में मसले जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं होना। तो कोई भी बर्ड अगर किसी ब्रीडर हजरात से भी हम बर्ड लेकर आते हैं तो वो भी हमें अपने डायरेक्टली एवरी में नहीं छोड़ना है, अपने पुराने बर्ड के साथ में नहीं छोड़ना है। हमें उनको अलग रखना है, उनका वैक्सीनेशन कराना है, उनको एंटीबायोटिक का कोर्स देना है और उनको ऑब्जर्व करना है 10 से 15 दिन। उनकी सारी एक्टिविटीज जब नॉर्मल हो जाएंगी, उनकी पोप नॉर्मल हो जाएगी, उनके फेदर्स में कोई फ्लफीपन नहीं होगा, उनके फेदर जो है वो डल नहीं होंगे, उसके बावजूद भी जो है जब हम सेटिस्फाइड हो जाएंगे 10 से 15 दिन में, मुतमईन हो जाएंगे प्रॉपर अच्छी तरीके से, तब उन बर्ड्स को हम अपने जो है बर्ड के साथ में छोड़ेंगे। अदरवाइज हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है, क्योंकि मार्केट से बर्ड लेकर आए होंगे, अगर वो कंटेमिनेटेड वायरस अगर लेकर आया हुआ है अपने साथ में, अगर उसकी इम्यून पावर भी नहीं डेवलप हुई है, तब भी वो आपके यहाँ आके जो है वो डाउन होना शुरू हो जाएगा और उसके साथ में मसले शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों बिल्कुल ये फैक्ट है मार्केट का कि मार्केट बहुत ज्यादा गंदी हो रखी हुई है। बाहर से बर्ड इंपोर्ट करा के लाए जा रहे हैं और ऐसे बर्ड इंपोर्ट करा के लाए जा रहे हैं जो कंटेमिनेटेड डिजीज जिनके साथ में, प्रॉब्लम जिनके साथ में, वो उठा के जो है भेज दिए जा रहे हैं हमारे इंडिया में, क्योंकि हमारे इंडिया के लोगों को जो है वो इतनी ज्यादा बर्ड्स के बारे में अभी नॉलेज नहीं है। वो लोग वहां से महंगे महंगे पेयर बाहर से, जो बहुत ज्यादा महंगे पेयर दूसरे देशों में जो है वहां पे एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया में वो सस्ते जो है वो दामों पे यहाँ पे एक्सपोर्ट कर देते हैं। यहाँ पे जो है मार्केट में जो बैठे हुए बंदे हैं वो उनसे परचेज करते हैं सस्ते दामों पे और मार्केट में जो है वो ला के उनको महंगे दामों पे हम लोग को बेचते हैं। कंटेमिनेटेड डिजीजेस के साथ में बर्ड्स हमारी मार्केट में आते हैं और वहीं से हमारे घरों में आते हैं और हम लोग इतने नादान होते हैं कि उनको ला के डायरेक्टली अपनी एवरेज में छोड़ देते हैं और धड़ाधड़ लाशें गिरना चालू कर देते हैं। तो दोस्तों आप लोग से गुजारिश है कि कभी भी मार्केट का बर्ड लाया हुआ अपने घर में ना रखें और कोशिश ये करें कि मार्केट से बर्ड ना लेकर ब्रीडर हजरात से बर्ड लें। अगर आप कोई भी बर्ड लेते हैं तो उनको ला के प्रॉपर जो है एंटीबायोटिक का कोर्स कराएं, वैक्सीनेशन कराएं, 10 से 15 दिन उनको ऑब्जर्व करें और उसके बाद में जो है अपनी एवरेज में और अपने पुराने बर्ड्स के साथ में छोड़ें। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग बिल्कुल ध्यान रखें बर्ड्स खरीदें और जब भी कोई बर्ड्स खरीदें तो कुछ बातें ध्यान में रखें। बर्ड्स को जो है वो थोड़ा सा परेशान करें, उसकी एक्टिविटी देखें, थोड़ी देर उसको ऑब्जर्व करें। एक्टिविटी देखने के बाद देखें कि जो है उसके पंजे नाखून पूरे प्रॉपर तरीके से बेहतर हैं, फिट हैं, चोंच उसकी बेहतर है कि नहीं है, हेड का साइज क्या है, लेंथ उसकी कितनी है, पूंछ का साइज क्या है, पूंछ की लेंथ कितनी है और बर्ड का जो है वेट के ऊपर ध्यान दें, कहीं उसको सीप तो नहीं लगी, कहीं उसको कोई सोकड़ा जैसा तो नहीं लगा है, वेट उसका तो कम नहीं हो रहा है, वेंट तो गीली नहीं है। तो इस तरीके के ये पॉइंट्स आपको अपने बिल्कुल जो है वो ध्यान में रखने हैं, कंसिडर करने हैं बर्ड जो है परचेज करते टाइम, तो बिल्कुल इंशाल्लाह कोई गलती नहीं होगी। फिर आएंगे एक नए वीडियो के साथ में। अल्लाह हाफिज।